यह लड़की इस लिफ्ट में खड़ी होती है, तभी उधर से एक लड़की आती है और बोलती है दरवाजा खोलने। जिसके बाद ये लड़की दरवाजा खोलती है। उसके बाद ये लड़की बोलती है तुरंत दरवाजा बंद करो क्योंकि एक आदमी मेरे को मारना चाहता है। जिसके बाद ये लड़की दरवाजे को भी बंद कर देती है। उसके बाद ये लड़की बोलने लगती है मेरे को कोई भी नहीं बचा पाएगा। जिसके बाद ये लड़की बोलती है तुम मेरा कपड़ा एक्सचेंज कर लो, वो आदमी तुमको पहचान नहीं पाएगा। जिसके बाद ये दोनों एक दूसरे का कपड़ा एक्सचेंज कर लेते हैं। उसके बाद जब लिफ्ट खुलता है, अब दोस्तों आगे क्या वो उसे देखने से पहले अगर आपको वीडियो देखना पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, एंड अगर वो केक खाना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों लास्ट में तो ये लड़की इधर से भाग जाती है और लिफ्ट बंद होने के बाद ये आदमी इसको पलटा के देखता है, लेकिन वह लड़की तो यहाँ पे होती नहीं है, वो यहाँ से भाग चुकी थी।